بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سب جواب دے دے. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين, أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم. میرے محترم علماء کرام, بزرگان دین اور میرے عزیز ساتھیوں, سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر اور احسان ادا کریں. اللہ نے ہم سب کو اپنے مبارک گھر میں اور مبارک دن میں اور مبارک وقت میں اور مبارک گھڑی میں اللہ نے جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. پورا مجمع امین کہے اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے, اللہ ہمارے سننے کو قبول فرمائے, اللہ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے. میرے پیاروں, اس سے پہلے کہ میں بات شروع کروں, 1:25 پر بات ختم کرنا ہے ان شاء اللہ. تو سامنے گھڑی موجود ہے ماشاء اللہ, اسی پر چلنا. تو 1:25 پر بات ختم کریں گے انشاءاللہ. اور آپ کو بتا دوں, یہ مولانا عارف صاحب میرے بیٹے کی طرح ہیں, اور ماشاء اللہ انہوں نے مولانا حسین صاحب کرسی بھی رکھی تھی یہاں پر, لیکن کرسی پر نہیں بیٹھا. کیونکہ کرسی پر بیٹھنے کے بعد میرے کو پتا نہیں چلتا کرسی مجھ سے چپکتی یا میں کرسی سے چپکتا ہوں, وہ کہیں 1:25 کی جگہ 2:25 نہ ہو جائے. اسے میں چاہتا ہوں کہ بات شروع کریں گے انشاءاللہ. سب لوگ تھوڑی دیر کے لیے گردن جھکاتے ہیں, میں اور آپ ایک اللہ کا ذکر کریں, کیونکہ ہم سب کو معلوم ہے ان حالات میں, بلکہ سب حالات میں کرنے دھرنے والا کون ہے؟ اللہ. تو ذرا پیار محبت کے ساتھ میری زبان پر بھی اللہ بولو, آپ سب کی زبان پر بھی اللہ. گردن جھکا دے بالکل, تھوڑی دیر کے لیے یہ سوچے میرے دائیں بائیں کوئی نہیں, بس میرا اللہ, اور شروع کرے اللہ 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 بلند آواز سے اللہ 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 پر زور دے. لا معبود الا اللہ, لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا مشہود الا اللہ, لا وہاب الا اللہ, لا تواب الا اللہ, لا سمیع الا اللہ, لا بصیر الا اللہ, لا حلیم الا اللہ, لا غفور الا اللہ, لا شکور الا اللہ, لا ودود الا اللہ, لا عزیز الا اللہ, لا جبار الا اللہ, لا قادر الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بولو صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم.
वसल्लम। अल्लाह ताला प्यारे नबी की मोहब्बत अता फरमाए। तो मेरे प्यारों, इस वक्त जो हालात हमारे मुल्क के हैं, आपको भी मालूम है, मेरे को भी मालूम है, कोरोना का मामला है, सब कोई COVID-19 से ताबीर करता है, कोई कोरोना से। हमारे सूरत की तरफ में भी आप आमीन का अल्लाह सबको शिफा देवे। अभी डेंगू का मामला आ रहा है, चिकनगुनिया का मामला आ रहा है, और बारिश का आपको मालूम है, अभी बारिश का मौसम नहीं है, और हैदराबाद में, तेलंगाना में इतनी बारिश हुई, इतनी बाढ़ आई, हजारों हजारों घर बर्बाद और तबाह हो गए, और बम्बई में भी बारिश हो रही, और हमारे यहाँ अच्छी खासी गर्मी हो रही है। ये सब क्या हो रहा है मेरे प्यारे, ये क्या हो रहा है? ये आपको मालूम है, कभी आसमान का तेवर बदल गया, कभी जमीन का तेवर बदल गया, और कभी कोरोना का मामला आया, कभी ये COVID-19 वाला मामला आया, कभी हमारे सामने चिकनगुनिया का मामला आया, कभी हमारे सामने डेंगू का मामला आया, कभी टिड्डी का अजाब आया, कभी बाढ़ आई, कभी आसमान से बारिश आया, तो इतना आया कि थमने का नाम नहीं लेता, और नहीं आया तो नहीं आया तो गर्मी थमने का नाम नहीं लेती। मेरे प्यारों, ये सब क्या हो रहा है? इतना तो हमको मालूम है कि ये सब कुछ करने वाला कौन है? नहीं नहीं, साथ में बोलो ना, करने वाला कौन है? तो ये सब क्यों, अल्लाह क्यों कर रहा है ऐसा? अल्लाह क्यों कर रहा है ऐसा? आप शायद बुरा नहीं मानना, क्योंकि आज का साइंस, आज का मेडिकल, आज की दुनिया सब अलग अलग बातें बताते, और ये नतीजे पर आ गए कि कोरोना का वैक्सीन अभी तक मिला नहीं। बोलो, कोरोना का इलाज अब तक मिला? नहीं, उनको नहीं मिला, नहीं मिला, हमको मिला, हमको मिला, क्योंकि हमारा अकीदा ये कहता है कि हमारा अल्लाह हमसे नाराज हो गया, हमारे कारोबार रुक गए। भाई पूछो ना, कारोबार यानी कोई अच्छा खासा कारोबार करता था, बहुत बड़ा बिल्डर था, अपने इलाके का बहुत बड़ा था, वो भी आज कहता कि मेरे पास कैश पैसा नहीं है। मेरे प्यारों, जो दरमियानी किस्म का आदमी है वो तो और ज्यादा परेशान है, इसलिए कि उसको तो कोई पूछने वाला भी नहीं है। और जो आपने देखा होगा कि बेचारे, और भी जो बेचारे पसमानदगान जो है, बस अल्लाह तबारक व तआला सबकी रोजी में बरकत अता फरमाए। बोलो आमीन। अल्लाह बेहिसाब हलाल बरकत वाली रोजी अता फरमाए। लेकिन मेरे मामलों, मेरे दोस्तों, ये कोरोना का मामला है, डेंगू का मामला है, हमारी रोजी का मामला है, ये सारा का सारा कोई हुकूमत की वजह से नहीं होता, ये किसकी वजह से होता है? और अल्लाह हमसे, चलो ना, सबसे बड़ा वैक्सीन तो हमारे पास है, दो काम करने के लिए तैयार हो जाओ, इंशाल्लाह हम सबका बेड़ा पार हो जाएगा। और मैं कसम खाकर कहता हूँ, अल्लाह रोजी देगा और छप्पर फाड़ के रोजी देगा इंशाल्लाह। अल्लाह हमारे कर्जे भी अदा करवाएगा इंशाल्लाह। बल्कि शाबान महीने से जो हमारा लॉकअप चला है और लॉकडाउन चला है, और हमारा धंधा जो पीछे हुआ, कारोबार पीछे हुआ, अल्लाह कई गुना करके वो रहमतें और बरकतें नाजिल करेगा। लेकिन शर्त ये है कि हम कितने काम के लिए तैयार हो जाए, दो काम, जिसमें सबसे पहला काम ये यकीन बना लो कि अल्लाह नाराज है, हमको राजी करना है। क्योंकि सब कुछ करने धरने वाला कौन? नहीं, साथ में बोलो ना, करने धरने वाला कौन? ये आज ये हम जमीन देख रहे हैं, ये जमीन में हम आराम से बैठे हैं, तो ये जमीन को बिछाने वाला कौन? नहीं, बोलो ना, जमीन को बिछाने वाला कौन? अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें चार बातें पूछते हैं कि मेरा बंदा, अगर तेरे अंदर ताकत है तो जमीन बना ले। बताओ मेरे भाइयों, कोई है ऐसा जो जमीन बना सकता? हाँ, जमीन के वास्ते लड़ सकता है कि मेरा हिस्सा, मेरे भाई का हिस्सा, मेरा को इतना कम मिला, मेरे को उतनी कम जमीन मिली, लेकिन जमीन बनाना हमारे बस की बात? आसमान बनाना? अल्लाह फरमाते, ना तू जमीन बना सकता, ना आसमान बना सकता। आसमान से पानी तो उतार ले, कौन उतारेगा? हम में से कोई उतार सकता? नहीं। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मैं जमीन बना सकता, ना आसमान बना सकता, ना आसमान से पानी उतार सकता। तो ये जमीन के अंदर जो खेत और बाग, ये जो लहलाहते हैं, हाँ, तो एक दिन में कर ले ना ये सब काम। भाई जमीन तो तेरी है ना, उसमें 24 घंटे में खेती कर ले, 24 घंटे में बाग तैयार कर ले, कोई माइकलाल तैयार कर सकता? अल्लाह फरमाते, जब कुछ नहीं कर सकता तो करने वाला कौन? तो फिर अल्लाह के सामने बगावत क्यों करते मेरे प्यारों? मैं और आप क्यों बगावत करते अल्लाह के सामने? अल्लाह ने फरमाया, अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ध फिराशा वस्समा बिना وأنزل من السماء ماء فأخرج
به من الثمرات رزقا لكم. پورا مجمع بولے نا زمین کو بچھانا بنانے والا کون ہے اللہ ہی, آسمان کو چھت بنانے والا کون ہے اللہ ہی, آسمانوں سے پانی اتارنے والا کون اللہ ہی, ہمیں کھیتوں میں اناج دینے والا کون اللہ ہی, ہمارے باغوں کو گلے گلزار بنانے والا کون ہے اللہ. جب سب اللہ کرتا تو اللہ سے بغاوت کیوں میرے پیارو؟ آج سے ارادہ کرو نا, اللہ کو راضی کریں گے انشاءاللہ. اور کیسے راضی کریں گے وہ میرا دوسرا کام, بولو کریں گے انشاءاللہ. ایک کام احمد آباد والوں, قسم اللہ کی میں بہت امانت والی جگہ پر کھڑا ہوں, بہت ہی امانت والی جگہ پر کھڑا ہوں, اور بالکل امانت کے ساتھ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, ایک کام کرو اللہ بھی راضی اور ہمارا بیڑا بھی پار ہو جائے. وہ کام کیا ہے؟ ہم پیچھے ہو جائیں. بولو ہم سب کیا ہو جائے؟ پیچھے ہو جائے اور ہمارے آقا محمد رسول اللہ کو آگے کر دے. بولو کریں گے انشاءاللہ. یہ کام کر لو میرے پیارو اللہ کی قسم. میں کس طرح آپ کو سمجھاؤں, کس طرح مطلب میں اپنے جذبات آپ کے سامنے لاؤ کہ ایک مرتبہ ہم سب پیچھے ہو جائے, ہم یہ طے کر لے کہ ہم مختلی ہے اور ہمارے نبی ہم سب کے امام ہیں, ان کو آگے کرے اور ہم. بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں؟ نہیں نہیں سمجھ میں آ رہی تو بولو سمجھ میں آ رہی. اب سب کو معلوم ہوگا, سب کو معلوم ہوگا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عمر مبارک دودھ پینے کی, بولو کون سی عمر؟ دودھ پینے کی. اور آپ کو معلوم ہے کہ سب سے پہلے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے والی آپ کی والدہ محترمہ حضرت آمینہ, بولو نا ساتھ میں بولو نا حضرت آمینہ. پھر دودھ پلانے کے لیے کون آئی؟ بولو نا دائی حلیمہ, حضرت حلیمہ. لیکن حضرت حلیمہ آئی, بہت سارے بچوں کو دیکھا لیکن کچھ سمجھ میں آیا نہیں. اب ہوا یہ کہ حضرت حلیمہ اکیلی نہیں آئی تھی, یہ بات سمجھنا, حضرت حلیمہ اکیلی اٹھنی پر نہیں آئی تھی, تقریباً 40-50 عورتیں آئی تھی اور 40-50 عورتوں کو بچے مل گئے اور اچھی خاصی پگار بھی مل گئی, اچھی خاصی اجرت بھی مل گئی اور ساری عورتیں اپنی اٹھنی کو لے کر چلی بھی گئی. اب حضرت حلیمہ کا معاملہ ایسا تھا, بیچاری بہت غریب خاندان کی تھی اور جو اٹھنی لائی تھی نا وہ بھی بہت کمزور تھی, بڑی مشکل سے تو اٹھنی مکہ مکرمہ پہنچی تھی. اب حضرت حلیمہ نے سوچا ساری میرے ساتھ میں 50 عورتیں آئی تھی اور 50 اور سے کوئی نہ کوئی بچہ لے کر چلی گئی اور اچھا خاصا پیسہ بھی لے کر چلی گئی, تو میرے پاس تو کوئی بچہ نہیں. تو کسی نے کہا ایک بچے ہیں, بولو نام محمد ہے. بولو تو حلیمہ جب وہاں پر گئی, آہ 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 قسم اللہ کی بتاؤ ہمارے نبی کتنے خوبصورت نظر آتے ہوں گے. ارے بولو نا ہمارے نبی کتنے خوبصورت نظر آتے ہوں گے. وہ دودھ پینے کا زمانہ آپ کو معلوم ہے, آپ کو معلوم ہے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے کھلونے سے کھیلتے. بھائی میں بھی کھلونے سے کھیلا ہوں گا, آپ بھی بچپن میں کھلونے سے کھیلے ہوں گے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کے چچا حضرت عباس فرماتے ہیں, جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھی خاصی عمر ہو گئی تو چچا نے کہا میرے پیارے بھتیجے محمد تمہیں معلوم ہے تم کس سے کھیلا کرتے تھے؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا ہاں مجھے معلوم ہے, میرا بچپن تھا اور میں انگلی سے یوں اشارہ کرتا تھا تو کبھی چاند ادھر چلا جاتا تھا, یوں اشارہ کرتا تھا کبھی چاند ادھر آ جاتا تھا, اور دن میں کبھی یوں کرتا تو سورج ادھر چلا جاتا, کبھی یوں کرتا تو سورج ادھر چلا جاتا. میرے دوستوں ہم وہ ہے جو مٹی کے کھلونوں سے یا پلاسٹک کے کھلونوں سے کھیلتے, ہمارے نبی وہ ہے جن کی غلامی تو آسمان کا سورج اور چاند بھی کیا کرتا تھا. تو ہمارے نبی کا زمانہ, بولو کون سا زمانہ؟ پھر بولو اور حضرت حلیمہ آئی, ہمارے نبی کے چہرے کو دیکھا, اللہ کی قسم سوچو ہم نے تو دیکھا نہیں لیکن سوچتے تو کچھ عجیب لگتا کہ نہیں لگتا, وہ بس حضرت حلیمہ نے دیکھا, کہا بس یہ بچے کو میں لے کر جاؤں گی, یہ بچے کو یعنی کن کو؟ محمد کو میں دودھ پلانے لے کر جاؤں گی. تو کسی نے کہا یتیم ہے کچھ زیادہ, بولو پیسہ. تو حلیمہ کا اس وقت جواب بہت پیارا, کچھ نہ دینا, اس کے چہرے سے بڑھ کر کیا نعمت ہوگی, اس بچے کے چہرے سے بڑھ کر, اس کے جمال سے بڑھ کر, اس کی خوبصورتی سے بڑھ کر کیا نعمت. اچھا مجھے جو پوائنٹ پر آنا وہ آنے دو. حضرت حلیمہ بچے کو لے لیا نے ہمارے آقا محمد رسول اللہ, بولو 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 بولو, صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کے واسطے لے لی, اپنے گود میں لے لیا. اب دور ان کی اٹھنی کھڑی ہے اور اٹھنی بہت کمزور ہے, میں نے کہا نا بیمار بھی ہے, کمزور بھی ہے, بوڑھی بھی ہے. اور وہاں سے اب حضرت حلیمہ کو لے کر جانا ہے قبیلہ بنو سعد میں, جو اچھا خاصا دور ہے. جو لوگ حج میں یا عمرہ میں گئے ہوں گے انہوں نے قبیلہ بنو سعد اگر دیکھنے کا موقع ملا ہو تو دیکھا ہوگا, اچھا خاصا مکے سے دور ہے. اب یہ اٹھنی کو واپس وہاں لے کر جانا ہے جبکہ بڑی مشکل سے تو اٹھنی یہاں پر آئی ہے. اب حلیمہ تو بچے کو لی, اپنی اٹھنی کے پاس آئی, اٹھنی کے پاس حضرت حلیمہ کے شوہر کھڑے. بولو اٹھنی کے پاس کون کھڑے حضرت حلیمہ کے؟ ان کا نام ہے حارث. بولو کیا نام ہے؟ تو حارث نے کہا اپنی بیوی کو, کہا اچھا بچہ لے کر آئے؟ کہاں لے کر آئے؟ یتیم ہے, کچھ زیادہ ملنے والا
तो हजरत हारिस ने कहा मुझे बच्चा बताओ तो सही। हजरत हलीमा ने कहा देखो तो सही। जैसे हजरत हारिस ने देखा उनकी जबान से निकला आज तक जमीन पर ऐसा खूबसूरत बच्चा तो मैंने कभी देखा ही नहीं है। तो कहा चलो वो 40-50 औरतें आई थी वो सब चली गई है, शाम का वक्त हो गया है और कबीला बनू सात तक पहुंचना है। तो वो शोहर ने कहा चलो चलो जल्दी जल्दी उठनी पर बैठ जाओ उठनी पर बैठ जाओ। तो आगे बैठे हारिस, आगे कौन भाई उठनी पर उठने को बिठा दिया, आगे कौन बैठे हारिस और पीछे कौन बैठी हलीमा। भाई आप भी देखा होगा बाइसिकल पर या मोटरसाइकिल पर आगे कौन बैठता है, आपकी बीवी आगे बैठती है। तो भाई है करके देख रहे हो मेरे को भाई, इतना आसान समझा रहा हूँ भाई कि भाई हमारे मोटरसाइकिल पर हमारी स्कूटर पर हमारी एक्टिवा पर या हमारी जो भी बुलेट वुलेट जो भी चलाते हैं तो आगे हस्बैंड बैठेगा और पीछे बीवी बैठेगी। तो हारिस आगे बैठ गए और हलीमा पीछे बैठ गई और गोद में बराबर तवज्जो देना गोद में हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमारे नबी बीच में हो गए, आगे हारिस पीछे हलीमा और हमारे नबी। अब वो उठनी को चलाने की कोशिश करे, उठनी चलने का नाम ना ले भाई। अब वो जो उस जमाने में तरीका था उठनी को उठाने का, जैसे आज के जमाने में गाड़ी चलाने का तरीका होता, उस जमाने में अरबों को मालूम था कि उठनी को कैसे उठनी उठने को तैयार नहीं, बोलो उठनी उठने को तैयार नहीं। बहुत कोशिश की, आखिर में सब नीचे उतर गए। जैसा नीचे उतर यानी हारिस भी नीचे उतर गए, हलीमा भी बच्चे को लेकर नीचे उतर गए, उठनी खड़ी हो गई। बोलो सुभान अल्लाह, उठनी खड़ी हो गई और चलने लगी, अकेले अकेले चलने लगी। तो ये लोग हैरान हो गए कि हम बैठते हैं तो ये उठनी चलने को तैयार नहीं, हम उतरते तो ये उठनी खड़ी होती है और चलने लगती है। फिर किसी तरीके से उठनी की रस्सी को पकड़ा, उठनी को बिठाया, बिठाया, हारिस आगे बैठे क्योंकि वो हस्बैंड थे शोहर थे, वो आगे बैठे, हजरत हलीमा पीछे बैठी और हमारे नबी, फिर बोलो हमारे नबी बीच में, उठनी चलने को तैयार नहीं, उठनी चलने। यहां तक कि हारिस ने थोड़ी पिटाई भी की उठनी की मगर उठनी चलने को तैयार नहीं। और जैसे ये उतरे उठनी खड़ी हुई और चलने। अब समझ में ना, एक बार दो बार तीन बार चार बार पांच बार मालूम नहीं, वो जो शोहर थे ना क्या नाम, उनके दिमाग में बात आई का एक काम कर उठनी को बैठने दे, उठनी को बैठने दे। पहले उठनी को बिठाया, हलीमा को कहा तू आगे बैठ जा, फिर तू आगे बैठ जा मैं पीछे बैठ जाता, ये कहकर हलीमा को आगे बिठाए और हारिस पीछे बैठ गए। तो हमारे नबी कहां हो गए, सबसे आगे। बोलो सबसे, ए अल्लाह की कसम अहमदाबाद वालों, उठनी जो उठी है और उसके बाद जो जवानी के साथ चली है, जो चली है जो जौलानी के साथ और जवानी के साथ जो उठनी चली चलती गई चलती गई चलती गई, वो 50 औरतें जो आगे निकल गई थी ये उठनी ने सारी उठनियों को ओवरटेक कर दिया। बोलो सुभान अल्लाह, ऐसी तेजी के साथ दौड़े जैसे कोई जवान उठनी हो जिसने कभी कमजोरी को ना देखा हो, जिसने कभी बुढ़ापे को ना देखा हो, जिसने कभी जौफ को ना देखा हो, वो उठनी चलती गई चलती गई चलती गई, यहां तक कि सारी उठनियों को सारी उठनियों को ओवरटेक कर दिया ना। तो आपस में ये हारिस और हलीमा आपस में बात करने लगे, क्या हो गया, हुआ क्या, अचानक उठनी हमारी इतनी जवान हो गई, क्या हुआ क्या। तो गैब से आवाज आई, किसकी आवाज होगी, अल्लाह की आवाज है। अल्लाह की क्या आवाज आई, अरे मेरे मोहम्मद को बीच में रखा था तो मंजिल नहीं मिली। बोलो मेरे मोहम्मद को बीच में रखा था तो मंजिल, जिस वक्त मेरे मोहम्मद को आगे कर दिया हमने आपको मंजिल नसीब कर दी, और सिर्फ आपको नहीं कयामत तक आने वाला मेरा जो भी उम्मती मोहम्मद को आगे करेगा खुद पीछे होगा। अल्लाह कहते मेरी कसम मैं उसको मंजिल तक पहुंचा दूंगा, मैं उसको मंजिल तक। और आपको एक अजीब बात बताऊं, ये हमारी हजरत हलीमा की उठनी 50 उठनियों से, मैंने बोला 50 उठनियों से, तो सारी उठनी वाली जो औरतें थी ना दूसरी चिल्लाने लगी हलीमा रुक जा हलीमा रुक जा हलीमा रुक जा। तो हलीमा ने अपनी उठनी को रुका दिया, क्या हुआ, अरे वो बहनों को पूछा 50 बहनें थी कि भाई क्या हुआ क्या। तो कहा हमको समझ में नहीं आता, क्या तूने मक्के में जाकर दूसरी उठनी खरीद ली, क्योंकि तेरी उठनी तो बहुत कमजोर थी बुढ़ापे में थी, तेरी उठनी के तो चलने की ताकत नहीं थी और अब इतनी ताकत आ गई कि उठनी ने सब उठनियों को ओवरटेक किया। वो सारी औरतों ने कहा हलीमा सवारी बदल दी, हलीमा सवारी बदल दी। हलीमा ने रोते रोते कहा मेरे अल्लाह की कसम, काबा के पैदा करने वाले की कसम, सवारी नहीं बदली, अब सवार बदल गया है। सवारी नहीं बदली है, कौन बदल गया है, सवार बदल गया है, अब सवार मोहम्मद हो गए हैं। मेरे प्यारों लिखा है जैसे बारिश होती ना अहमदाबाद में बारिश होती तो क्या गिरता है,
अब ये भी नहीं बोलोगे, पानी गिरता है। जैसे हजरत हलीमा अपनी उठनी को लेकर कबीला बनू साद में गई ना, आसमान से पानी गिरा, लेकिन सारी औरतें कहते अल्लाह की कसम वो पानी नहीं था, ऐसा लगता था कि जन्नत के मुश्क को अल्लाह उतार रहा है। इतनी खुशबू, इतनी खुशबू, क्योंकि कौन आ गए? मोहम्मद आ गए। बोलो कौन आ गए? और मोहम्मद को कहां कर दिया? नहीं नहीं, आवाज से बोलेंगे, मोहम्मद को कहां कर दिया? और अल्लाह की आवाज क्या आई? हलीमा तुम अकेली नहीं, कयामत तक आने वाला मेरा कोई भी बंदा, कोई भी बंदी पीछे हो जाए और मेरे मोहम्मद को आगे कर दे, उसे मंजिल नसीब होगी। और एक बात याद रखना, जिसने मोहम्मद को पीछे किया नाऊज़ बिल्लाह, और खुद आगे हो गया, हजारों पापड़ मिलेगा मगर घर में सुकून चैन मिलेगा नहीं, कारोबार में चैन सुकून मिलेगा नहीं। आज आखिरी और फाइनल बात आपको कह रहा हूं, मोहम्मद आगे होंगे, हम पीछे होंगे तो मंजिल नसीब होगी। एक शायर ने, बोलो एक, आप मेरे साथ में पढ़ोगे ना, पढ़ोगे ना, एक शायर ने कितना अच्छा, यानी ये जो वाकया मैंने बयान किया ना, किसी ने कितने अच्छे अंदाज में बयान किया, मेरा लम्हा लम्हा, बोलो मेरा लम्हा लम्हा शानदार हो गया, बोलो मेरा लम्हा लम्हा शानदार हो गया, कमली वाले मुस्तफा से प्यार हो गया, बोलो कमली वाले मुस्तफा से प्यार हो गया। आज हलीमा, बोलो आज हलीमा, सारे जहां में तेरी किस्मत चमकी है, आज हलीमा सारे जहां में तेरी किस्मत चमकी है, उठनी जो कमजोर बहुत थी वो आगे आगे चलती है, क्यों आमीना का लाल जब सवार हो गया, बोलो आमीना का लाल जब सवार हो गया, कमली वाले मुस्तफा से प्यार हो गया। तो मेरे अहमदाबाद वालों, आज से तय करो हमारे नबी और हम, कौन कौन तैयार है इसके लिए? माशाल्लाह, अभी आ रहा हूं, नाराज तो नहीं ना मेरे से? अरे हाँ यार ना, बोलो नाराज तो नहीं ना? काय को होंगे, मैंने क्या बिगाड़ा आपका? ठीक है, हाँ अभी बोलूंगा, बहुत कड़वा बोलूंगा, सही में बोलूंगा, आपको खराब लगे तो चले जाना, और क्या करोगे, बाकी अल्लाह का घर है, इसका कोई मालिक नहीं, इसका मालिक कौन है? अल्लाह है। लेकिन एक बात याद रखो, हमारे नबी आगे, हम तो मंजिल मिलेगी, बोलो मंजिल, क्योंकि हमारे नबी से बढ़कर, आवाज नहीं आ रही आपकी, अभी भी आवाज नहीं आ रही, पूरा मजमा साथ में बोले, हमारे आका से बढ़कर कोई आका नहीं, हमारे मुस्तफा से बढ़कर कोई मुस्तफा नहीं, हमारे मुजतबा से बढ़कर कोई मुजतबा नहीं, हमारे मुर्तजा से बढ़कर कोई मुर्तजा नहीं, पूरा मजमा बोले, हमारे नबी वो नबी, बोलते जाओ, हमारे नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, वो नबी वो नबी, अल्लाह की कसम हमारे नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे चांद के दो टुकड़े हो जाए, सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह, हमारे नबी वो नबी, उंगली मुबारक से इशारा करे फिर इशारा करे, अरे अंधेरी रात में हमारे नबी इशारा करे, सहाबा फरमाते मेरे नबी इशारा करते गए करते गए करते गए, डूबा हुआ सूरज भी, बोलो डूबा हुआ सूरज भी मोहम्मद के इशारे पर वापस आ जाए। बल्कि आपको एक बात बताऊं, अभी जैसा मजमा जमा है ना, माशाल्लाह, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज में गए, बोलो कहां गए? तो बैतुल मुकद्दस पहुंचे, हाँ बोलो बोलो, बैतुल मुकद्दस पहुंचे ना, कुरान करीम में फरमाया, पढ़ो जिनको याद हो मेरे साथ में पढ़ना, अल्लाह ने फरमाया, المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, पाक है मेरी जात, मैं मेरे बंदे को ले गया रातों रात
खैर हमारे नबी जब मेराज पर गए, एक स्टॉप आया मस्जिद अक्सा, साथ में बोलो मस्जिद, जिसको कहते हैं बैतुल मुकद्दस। अल्लाह सबको जाना नसीब फरमाए, क्योंकि बैतुल मुकद्दस में कोई दो रकात नमाज पढ़े ना 25,000 रकातों का सवाब मिलता है, बोलो सुभान अल्लाह। तो हमारे नबी कहाँ पर पहुंचे? बैतुल। अच्छा जब बैतुल मुकद्दस हमारे नबी आए भाई, मस्जिद में आएंगे तो दरवाजे से ही आएंगे ना, दरवाजे पर हमारे नबी पहुंचे, साथ में कौन? हजरत जिब्राइल। बोलो साथ में कौन? हजरत। अब हमारे नबी जैसे दरवाजे पर आए तो देखा कि मस्जिद पूरी पैक है। बोलो मस्जिद पूरी, लेकिन जितना मजमा बैठा है ना, सब सफेद कपड़े में, कपड़ा सफेद है, काला इमामा है, और अक्सर के सर से ऐसे पानी का कतरा टपकता जैसे नहा के और गुसल करके आए हो। पूरा नूरानी मजमा बैठा और मस्जिद में पाँव रखने की जगह नहीं। बोले पाँव रखने की जगह? हमारे नबी आए, दरवाजे पर आए, साथ में कौन? फिर बोलो कौन? हज़रत जिब्रील ने क्या फरमाया? चले आगे बढ़े। हमारे नबी ने फरमाया कहाँ आगे बढ़े, जगह का है। अब जैसे थोड़ी देर के लिए देखो ये जमात खाना फुल हो गया, अब कोई भी आएगा तो उसको कहेंगे ऊपर जा दूसरे मंजिल पर, फिर वो फुल हो गया तो कहाँ जा? हाँ भाई आइए, डिसिप्लिन है, एक रिस्पेक्ट है कि भाई आपको सबको फलांग फलांग के नहीं आना है। अब जगह फुल हो गई तो फुल हो गई। तो अगर जिब्रील अली सलातो वसलाम ने कहा मेरे नबी आगे बढ़े, तो हमारे नबी ने कहा कैसे आगे बढ़े, पूरा मजमा बैठा हुआ है, कैसे आगे बढ़े, और कितने नूरानी और खूबसूरत लोग बैठे हैं और तुम कहते हो आगे बढ़े। अगर जिब्रील ने फरमाया मेरे महबूब आगे बढ़े ना, आप आगे बढ़ते जाएंगे अल्लाह खुद रास्ता बनाता जाएगा। हमारे नबी ने फरमाया अच्छा ऐसा है, जैसा आगे बढ़े आधा मजमा इधर, बोलते जाओ सुभान अल्लाह, आधा मजमा इधर, आधा मजमा उधर, और बीच में रास्ता बना, और सुभान अल्लाह बोलो। हमारे नबी आगे बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, बढ़ते गए, पूरे मजमे से आगे बढ़ते गए, इमामत का मुसल्ला आ गया। हजरत जिब्राइल ने फरमाया आप तो इमाम की जगह पर आ गए, दो रकात नमाज पढ़ा दे। बोलो सुभान अल्लाह। हमारे नबी फरमाते आधा मजमा, आधा मजमा, और हमारे नबी बीच में, और फरमाते क्या मालूम, जब मैं आ रहा था ना, आ रहा था पूरे मजमे के बीच में से आ रहा था, हमारे नबी फरमाते मेरे कान में आवाज आ रही थी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। फरमाते ये आवाज मेरे कान में आ रही थी और मैं आगे बढ़ता गया। कैसे? जब इमाम के मुसल्ले पर आया तो मैंने जिब्राइल को कहा जिब्राइल इतना बड़ा मजमा है और आप मुझे कहते हो कि मैं दो रकात नमाज पढ़ाओ। तो जिब्राइल ने फरमाया ये सब आपकी की नमाज का इंतजार कर रहे हैं, ये सब आपकी नमाज का इंतजार कर रहे हैं और बहुत देर से इंतजार कर रहे हैं, आप पढ़ा दीजिए नमाज। हमारे नबी अल्लाहु अकबर, बोलो नमाज शुरू, दो रकात हुई, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। हमारे नबी के पूरा चेहरा आंसू से भरा हुआ था। कहा जिब्राइल ये तो मुझे मालूम है कि बैतुल मुकद्दस है। हमारे नबी ने फरमाया आरिफू, मैं जानता हूँ कि ये जगह कौन सी है बैतुल मुकद्दस, लेकिन मन हाउला, लेकिन जिब्राइल ये मेरे पीछे कौन है, इतने खूबसूरत खूबसूरत मेरे पीछे कौन है? जिब्राइल ये तो मैं जानता हूं कि मैं बैतुल मुकद्दस में हूं, मैं मस्जिद अक्सा में हूं, लेकिन मन हाउला ये मेरे पीछे कौन है, इतना प्यारा मजमा कौन है? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया आज अल्लाह ने गजब फैसला किया है, हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने अंबिया आए, जितने पैगंबर आए, जितने रसूल आए, अल्लाह ने आज सबको यहाँ जमा किया। 1,24,000 या 2,24,000 कम ज्यादा लोगों पैगंबरों को अल्लाह ने जमा किया। यहाँ हजरत आदम भी है, यहाँ हजरत नूह भी है, यहाँ हजरत इब्राहिम भी है, यहाँ हजरत यूसुफ भी है, यहाँ हजरत यूनुस भी है। 2,24,000 पैगंबर जमा है, हजरत आदम से लेकर हजरत ईसा तक अल्लाह ने सारे पैगंबरों को जमा किया और आसमानों पर फैसला कर लिया कि कयामत तक आने वाले लोगों सुनो, आज से हर नबी मुक्तदी होगा, मेरा मोहम्मद नबियों का भी इमाम होगा, मेरा मोहम्मद नबियों का भी। तो हमारे नबी तो नबियों के इमाम है और हमने उनको इमाम नहीं बनाया। अच्छा अभी मैं इंशाल्लाह आप लोगों की इजाजत से जुमा पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह। हम मौलाना हरीफ साहब इजाजत है, हम मौलाना हुसैन साहब, मौलाना हबीब साहब ने जब से आपके बारे में कहा मेरे को डर लगता हो गया, तो मैं जुमा पढ़ाऊंगा इंशाल्लाह। अच्छा अगर कोई अहमदाबादी ऐसा बोले मेरे को कारी साहब के बाजू में खड़े होना है, हम कहेंगे ठीक है भाई मोहब्बत में आया खड़े हो जाए,
लेकिन फिर बोले नहीं, कारी साहब के जो पाँव है ना उससे दो पाँव मेरे को आगे लेकर खड़े होना है। नमाज तो कारी साहब ही पढ़ाएंगे भाई, नमाज तो कारी अहमद अली पढ़ाएंगे, लेकिन मैं कारी अहमद अली के बाजू में खड़ा रहूंगा क्योंकि मैं उनको बहुत मोहब्बत करता हूँ, और दो कदम आगे खड़ा रहूंगा। बताओ सबकी जुमा की नमाज होगी, मेरी भी हो जाएगी, सबकी होगी, लेकिन उसकी होगी, मैंने साथ में बोला उसकी होगी, क्यों? क्योंकि इमाम से, इमाम से आवाज नहीं आ रही, इमाम से आगे बढ़िया, कितने कदम आगे बढ़ा, और वो भी कौन से इमाम से? मामूली इमाम से भाई, मामूली इमाम, यहीं रहने वाला गुजरात का, सूरत में रहने वाला, अहमदाबाद में आके नमाज पढ़ा रहा, एक मामूली इमाम के दो कदम आगे बढ़ा, दो कदम, ओनली टू स्टेप, वो भी कौन? एक मामूली इमाम के आगे दो कदम आगे बढ़ा, सारे मुफ्तिया ने किराम फतवा देते इसकी नमाज नहीं होगी क्योंकि इमाम से दो कदम। तो अगर नबियों के इमाम मोहम्मद के कई कदम हम आगे बढ़ जाए तो हमारा ईमान कहां से सही होगा? और कितने कदम हम आगे बढ़े नबियों से, हमारे नबी से कितने कदम आगे बढ़े? आईना देखते हो फिर वापस वैसे, भाई मेरे को टाइम का ये सब, ये भाई पठान की हुकूमत है, हाँ ये पठान के बीच में ये ऊट पठान खड़ा है, ऐसा मेरे को परेशान करते हो। मौलाना हबीब साहब जो है ना, मौलाना हबीब साहब, वो मालूम नहीं अभी कहीं है कि नहीं मजमे में, लेकिन वो ऐसा आँख निकालते ना कि मैं बैठ जाता हूँ भाई। उन्होंने एक को तो मेरे सामने रखा ही है कि एक 25 में तो इसका हाथ पकड़ के बिठा देना, और मेहताब भाई को भी इसीलिए बिठाया होगा, इसीलिए बिठाया होगा ना कि जरा एक 25 से इशारा करना बहुत हो गया कारी साहब। फिर मैं एक मरतबा पूछता हूँ, हम नबी से कितने आगे बढ़ गए, कैसे आगे बढ़ गए? अल्लाह माफ करे, बोलो आमीन, बोलो अल्लाह माफ करे, कितने आगे बढ़ गए? आईने में चेहरा देखते हो, सिर्फ आपकी बीवी मेकअप करती है, आप लोग नहीं करते हो? अरे हाँ या ना बोलो ना, आईने में चेहरा देखते हो तो कभी एहसास हुआ कि मैं नबी से कितने कदम फॉरवर्ड निकल गया? अल्लाह की कसम खाकर बोलो ना, हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी आवाज नहीं भाई, मेरे को कान में प्रॉब्लम है ना, बोलो ना, हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी आवाज नहीं आ रही, हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी, हजरत अबू बकर थी, हजरत उमर थी, हजरत उस्मान थी, हजरत अली थी, हजरत मुआविया थी, हजरत हसन थी, मैदान करबला में शहीद होने वाले हजरत हुसैन, नबी के नवासे के चेहरे पे दाढ़ी थी, गौस पाक पीरा ने पीर आली में रब्बानी फैदे सुभानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बोलो उनके चेहरे पर दाढ़ी थी, ख्वाजा गरीब नवाज ख्वाजा मोहिनुद्दीन चिश्ती उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया के चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा रोशन चिराग के चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा अमीर खुसरू के चेहरे पे दाढ़ी थी, अरे ख्वाजा अहमद जो हमारे अहमदाबाद के सबसे बड़े उनके चेहरे पर दाढ़ी थी, टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह के चेहरे पर दाढ़ी। भले हमको कैसा भी फोटो बताया गया मगर किताबें बताती है कि टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह सुल्तान फतेह अली के चेहरे के ऊपर दाढ़ी थी। अरे बोलो ना थी, जितने अल्लाह के वली हजरत ख्वाजा साबिर पाक, बोलो हजरत ख्वाजा कलियर शरीफ में आराम करने वाले, बोलो उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बोलो उनके चेहरे पर दाढ़ी थी, हमारे अहमदाबाद के जितने औलियाए किराम जिसकी वजह से अहमदाबाद की जमीन बहुत ही ज्यादा सुरखरुई में रहती है, सारे वलियों के चेहरे पे दाढ़ी। और हम जब आईने में देखते तो यहाँ तो मैं देख रहा हूँ लुकिंग हैंडसम, हाँ कम वक्त 50 साल उम्र हो गई, हाँ एक पाव कब्र में चला गया, कोरोना में कितने चले गए, अल्लाह सबको शहादत का मर्तबा अता फरमाए, हमको नहीं ख्याल आता कि मेरे को मरना है भाई। मैं अभी मालेगांव गया था तो मालेगांव में मुझे बताया मौना रिकॉर्ड है कि एक एक दिन में 52 को हमने कब्र में दफन किया है, 24 घंटे में 52 लाशें हमने दफन की है। अहमदाबाद में भी मालूम नहीं कितने मरहूमीन हो गए, मरहूमात हो गए, दुआ करो अल्लाह सबको शहादत का मर्तबा अता फरमाए, लेकिन हर जाने वाला कहता है आज मेरी बारी है कल। ऐसे बगैर दाढ़ी के जाओगे? देखो तो कुछ लोग तो माशाल्लाह इसी कटिंग मारे भाई, ये दाढ़ी, बोलो बोलो कारी अहमद अली की दाढ़ी है, ये मौलाना आरिफ साहब की दाढ़ी है, मौलाना हुसैन साहब की दाढ़ी है, और कुछ लोग बिल्कुल क्लीन शेप भाई इनकी दाढ़ी, लेकिन ये जो कटिंग मारते हैं ना इधर के ना उधर के, क्या है भाई, कौन सा प्रॉब्लम है? नहीं, आप आईने में चेहरा देकर अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर, बिल्कुल खराब नहीं लगाना, अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर बताओ कि क्या मेरे नबी का चेहरा ऐसा था?
अरे बोलो मेरे नबी का चेहरा ऐसा था। अच्छा एक बात आपको बताऊं, कोरोना आया, हजारों मौतें हुई, हजारों जनाजे हमने उठाए, हजारों मुर्दों को हमने कब्र में दफन किया, अरे हजारों हमारे रिश्तेदार चले गए और हमारी दुकानें बंद हो गई, हमारा रोजी का दरवाजा पैक हो गया, कर्जे में मुब्तला हो गए, मगर मोबाइल मोबाइल बंद हुआ, पबजी, स्नैपचैटिंग, व्हाट्सएप, अगुना करना, गेम खेलना, जिसको देखो हाँ, इधर दुकान बंद है, इधर रोजी बंद है, इधर घर में लोगों के घर से हमारे घर में अनाज आ रहा है, लोगों की तरफ से हमको गल्ला मिल रहा है, कितने लोगों को फूड पैकेट मिल रहे, कितने लोगों के घर में दूध नहीं है, लेकिन अल्लाह की कसम अभी भी सुधरने का नाम नहीं है। वही मोबाइल पर पबजी खेलना, वही मोबाइल पर गेम खेलना, रात को दो दो बजे तक, तीन तीन बजे तक हमारा जवान मोबाइल पर रहता है। जब अल्लाह के वली तहज्जुद के लिए उठते हैं तो ये कमीना सोता है, और ऐसा सोता है कि फजर की नमाज का जनाजा उठाता है। और याद रखना, हमारे नबी ने फरमाया फजर की नमाज में अल्लाह रोजी तकसीम करता है, सोते होंगे तो रोजी कहाँ से मिलेगी, फिर वही कहना पड़ेगा वो देखो वो फूड पैकेट बेचता हो तो मेरे पास दो तीन लगा देना, वहां से मेरे लिए ये इंतजाम कर देना, मेरे दोस्त उस वक्त तक मखलूक से मांगता रहेगा जब तक अल्लाह से फजर में अपना ताल्लुक पैदा नहीं करेगा। आपको शायद मेरी बात गलत लग रही है, गलत लग रही है तो एक बात बताऊं कि सहाबा कैसे थे, और बात खत्म करूंगा, पांच मिनट बाकी है। जुमा का दिन, देखो मैं वापस ला रहा हूं, कौन से दिन पे आ रहा हूं, जुमा का दिन हमारे नबी खुतबा दे रहे, और कसम खाकर बोलो हमारे नबी के खुतबे से बढ़कर कोई खुतबा। आप कभी मक्का मदीना गए होंगे, वहां हरम शरीफ के इमाम खुतबा देते, देते कि नहीं देते, कभी कभी 40-40 मिनट का खुतबा होता है। बाकी अहमदाबाद में कोई देवे तो मुतवल्ली हाथ पकड़ के नीचे उठा देते, तो भाई इतना लंबा खुतबा आएगा तो नमाज कब होगी। लेकिन वहां चूंकि मक्का है, मदीना है, वहां का इमाम है, और अगर थोड़ी देर के लिए सोचो वहां का इमाम अहमदाबाद आ जाए, यहाँ पाँव रखने की जगह ना मिले, हरम के इमाम यहाँ खुतबा दे रहे, जब हरम के इमाम के खुतबा इतना ऊंचा है तो कसम खाकर बोलो नबियों के इमाम हमारे नबी का खुतबा कैसा मुनव्वर होगा। हमारे नबी खुतबा दे रहे, बोलो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा। अच्छा खुतबे में हमारे नबी कोई वाकया बयान कर रहे हैं, बोलो कोई, अरबी जबान में, क्योंकि वहां तो सब अरबी जानते थे, हमारे नबी अरबी जबान में कोई वाकया बयान कर रहे, उसमें हमारे नबी ने फरमाया इजलिसु, क्या फरमाया इजलिसु यानी बैठ जाओ, सिट डाउन, वाकिया है, वाकिया है, उस वाकिया में हमारे नबी ने फरमाया इजलिसु बैठ जाओ यानी सिट डाउन बैठ जाओ। एक सहाबी को देर हो गई जिनका नाम है हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद, साथ में बोलो क्या नाम है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने, उनको देर, और उनको क्यों देर हो गई कि उनके पास कपड़े का पूरा इंतजाम नहीं था इसलिए उनको नमाज में आने में देर हो गई। अब बाहर आपने देखा होगा ना, हम लोग इधर है, चप्पल कहाँ रखे बाहर, हमारी बाइक कहाँ पर है बाहर, तो बस वो वहां से आ रहे और उनके कान में आवाज आई, हमारे नबी की आवाज आई इजलिसु बैठ जाओ, जहाँ चप्पल वप्पल रखे, जहाँ ऊँट वोट को बांधते थे वहीं बैठ गए, पूरा मजमा इधर है और वो कहाँ बैठ गए, जहाँ चप्पलें रखी है, जहाँ ऊँट बांधे वहां बैठ गए। हमारे नबी सासम खुतबा दे रहे थे, खुतबा देते देते हमारे नबी ने सोचा कि सारा मजमा इधर बैठा है, वो अब्दुल्ला इब्ने मसूद वहां क्यों बैठे, तो हमारे नबी ने खुतबे में ही पूछा यबना उम्मे आब्द यानी ए अब्दुल्ला इब्ने मसूद वहां क्यों बैठे, पूरा मजमा इधर बैठा है। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने फरमाया आपने तो कहा कि बैठ जाओ, मैं आपने तो खुतबे में कहा बैठ जाओ, तो हमारे नबी मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा मैंने तुमको थोड़ी कहा, मैं तो एक कहानी बयान कर रहा था, एक हदीस बयान कर रहा था, उसमें मैंने कहा बैठ जाओ, मैंने तुमको थोड़ी कहा, माँ कुल तो लगा अपना उम्मीद आप, मैंने आपको नहीं कहा, आप क्यों वहां पर बैठ गए। सुनना हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने फरमाया आपने मुझे कहा कि नहीं कहा नहीं मालूम, लेकिन मैं उम्मती हूँ आप नबी हैं, साथ में बोला मैं उम्मती हूँ, वो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने फरमाया मैं उम्मती हूँ आप नबी है, नबी की आवाज कान में आए बैठ जाओ, अल्लाह की कसम अगर मैं ना बैठा होता एक कदम भी आगे बढ़ाता अल्लाह मुझको जहन्नमी बना देता। नबी की आवाज आए बैठ जाओ मतलब बैठ जाओ फर्ज है, अगर एक कदम भी मैं आगे बढ़ा तो अल्लाह मुझको जहन्नमी बना देता। हमारे नबी कुछ जवाब दे, उससे पहले हजरत जिब्रील आए और कहा ये जो कह रहे हैं अल्लाह ने आसमान पर वो फैसला कर लिया है, ये जो कह रहे हैं अल्लाह ने आसमान पर फैसला कर लिया। और कुरान में आयत उतरी, आयत उतर गई 22वां पारा, बोलो कौन सा पारा,
आप भी कुरान में देखना, 22वें पारे में पहले रुकू और दूसरे रुकू के बीच में आपको ये आयत मिलेगी, वमा काना लिमुमिनी वला मुमिना इजा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरा अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम व मन यासिल्लाह व रसूलह फकद ضل ضلالًا مبينا कुरान दबत साथ में सुने। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते, कोई ईमान वाला मर्द होगा या कोई ईमान वाली औरत होगी, अल्लाह रसूल का हुक्म आ जाए उसके बाद हमारी मर्जी नहीं चलेगी। कसम खाकर बोलो, मर्जी चलेगी तो अल्लाह और अल्लाह के। मेरे प्यारों, हमारी मर्जी नहीं चलती, अल्लाह रसूल की मर्जी चलती। तो चलो मैं बात खत्म कर रहा हूँ, एक मिनट लूंगा आपकी। कौन कौन तैयार है एक काम के लिए? एक काम, बातें दो हो गई, काम एक। तैयार हो हाथ ऊपर रखो, मैं भी रखता हूँ, साथ में बोलो इंशाल्लाह। यानी आज एकदम पक्के इरादे से बोलो इंशाल्लाह। देखो मैं फिर हाथ नीचे रखो, मैं इतनी बात बता दूं, ये जो काम मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपके घर में अगर बीवी से नहीं बनती होगी तो बनना शुरू हो जाएगी, आपका दुकान नहीं चलती होगी तो चलना शुरू हो जाएगी, आपका जो भी प्रॉब्लम होगा कसम अल्लाह की वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लेकिन एक मतलब हाथ ऊपर करके बोलो इंशाल्लाह। आज की जुमा बोलो इंशाल्लाह, आज की जुमा बोलो इंशाल्लाह, मौत की शाम बोलो इंशाल्लाह, हमारी नमाज कजा। यानी साथ में बोलो हमारी नमाज कजा। आवाज नहीं आ रही, हमारी नमाज कजा। और अल्लाह खुद कहता है, मेरा बंदा तू नमाजी बन जा, रोजी हम देंगे। और जब ऊपर वाला रोजी देगा तो थोड़ी देगा। भाई अहमदाबाद का कोई बड़ा आदमी मेरे को बोले, कारी अहमद अली बहुत अच्छा बयान किया, मेरे को इनाम देना है और मेरे को 50 रुपये हाथ में देवे तो हाँ, मैं उसके मुंह पे नहीं मारू, मैं उसको बोलूँ ले 100 लेके जा, तू तेरे बीवी बच्चों को खिला देना। भाई जब दुनिया का बड़ा आदमी का इनाम बड़ा होता है तो अल्लाह कहता फजर पढ़ ले, रोजी की फिक्र मत करना, हम रोजी तेरे दरवाजे तक पहुंचाने वाले हैं। तो कैसी रोजी पहुंचाएगा? और अल्लाह ने फरमाया वामुर अहलक बिस्सलाति वस्बिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़न नहनु नरज़ुकुक। अल्लाह फरमाते हम तुझसे रोजी नहीं मांगते, तू नमाजी बन जा, तेरे घर वालों को नमाजी बना दे। अल्लाह फरमाते हम रोजी तेरे दरवाजे तक पहुंचाएंगे। तो एक मतलब फिर कह दो साथ में नमाज का दामन, यानी साथ में बोलो ना नमाज का दामन, और बुलंद आवाज से बोलो नमाज के दामन में एक बहुत बड़ा दामन है, बोलो मुस्तफा का दामन। अभी रबीउल अव्वल महीना आने वाला है, हमारे नबी का आना भी मुबारक, और बोलो हमारे नबी का जाना भी मुबारक। हयाती व ममाती खैरुल लकुम, मेरा आना भी मुबारक, नबी फरमाते मेरा जाना भी मुबारक। उस महीने के आने से पहले एक पक्का इरादा आप और घर वाले में, अपने बीवी बच्चों को बोलो आज से जो काम होगा होगा, नमाज की पाबंदी होगी, बोलो करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे। मैं एक ऐलान कर दूं कि इंशाअल्लाह सुन्नतें होगी, खुतबा होगा, नमाज होगी। नमाज के बाद यानी फर्ज नमाज के बाद एक बच्चे का जिसका नाम उजैर है, हिफ्ज कुरान पाक खत्म होगा, उसके बाद दुआ होगी। देखो हिफ्ज कुरान पाक में जैसे सलाम हम फेरेंगे ना, हिफ्ज कुरान पाक को खत्म करेंगे और उसके बाद दुआ करेंगे, क्योंकि कुरान खत्म के बाद जो दुआ मांगी जाती है अल्लाह ये नहीं देखता कि मांगने वाला क्या है, जो मांगता है अल्लाह उसकी झोली भरता चला जाता है। तो सब लोग रहेंगे इंशाल्लाह, बैठे रहेंगे इंशाल्लाह। और मैं पूरी मस्जिद वालों का, फैजान का, और खास करके मेरे बहुत ही प्यारे भाई हजरत मौलाना हबीब साहब दामत बरकातुम, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत देवे, उनकी काविशों को और कोशिशों को कबूल फरमाए, अल्लाह उनके जान माल में बरकत अता फरमाए, और अल्लाह आप सबको भी खुश व खुर्रम रखे और बेहिसाब हलाल बरकत वाली रोजी अता फरमाए। फिर आइंदा कब मुलाकात होगी तो आइंदा आगे बात करेंगे, लेकिन फिर एक मरतबा याद रखना, आज से हम और हमारे नबी मुस्तफा का दामन। अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत अदा कर लीजिए।